अस्सलाम वालेकुम। आज का ब्लॉग शुरू करते हैं यहाँ से। आज फिर बारिश पड़ रही है इधर मस्कत में, फुल बारिश कल रात से स्टार्ट हुई है। कल रात से ये हमारे शहबाज भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? खैरियत? सब खैरियत से? अभी हम नाश्ते के लिए जा रहे हैं, बाहर से नाश्ता वगैरह करेंगे। तो सुबह का मंजर है। सुबह कहाँ, अब तो 12 बज रहे हैं। बस हमारे लिए सुबह ही है। बताइए, ऐसी प्लस्तर बंदे हैं हम। बारिश हो ही जा रही है, हो ही जा रही है। कल रात से स्टार्ट हुई है, बहुत तेज़ बारिश हो रही है। अभी थोड़ी रुकी हुई है। ये हमारी गाड़ी खड़ी है। बारिश चल रही है यहाँ पे। तकरीबन 3 दिन हो गए हैं। बरसात का सिलसिला इसी तरीके से जारी है। आप देख सकते हैं मौसम जो है ना, माशाल्लाह बड़ा फिट किस्म का हुआ हुआ। वेदर बहुत अच्छा हुआ। बीच की ना थोड़ी सी वीडियो बनाई थी, वो इसमें कहना है कि बीच पे जा रहे हैं, उसकी वीडियो दिखाते हैं, फिर वो ऐड करते हैं इसमें। ये जी जनाब वादी है, और अब हम यहाँ पे आए कुछ खाने पीने के लिए। मैं मत्रे पहुंच चुका हूं। यहाँ पे रात का मंजर चेक करें। ये बिल्कुल ये ओल्ड मस्कत है, पुराना मस्कत। हवा काफ़ी तेज़ चल रही है।
बहुत प्यारा व्यू आ रहा है रात का। मत्रा है, मत्रा। रात को बहुत सारी फैमिलियां आती हैं इधर। आज हवाएं चल रही हैं फुल तेज़। पानी की लहरें चेक करें कितनी तेज़ हैं। हवाएं चल रही हैं, मौसम बड़ा वीआईपी हुआ है। अकेला बैठा हुआ हूँ मैं।